गाइस ये वीडियो लास्ट तक देखना जो है, ये भाई देखना जो है। आज बंसी में जो है बड़ी मच्छी पकड़ेंगे, वो भी देसी स्टाइल। उसके बाद थोड़ी देर में ही तैयार हो गया था। तो वाह, मुझे सबसे अच्छा लगता है देख कि सकते हैं बस इस आटा लगा लिया है। उसके अब बाद मैं इसको स्टोव जो को है फेंक दिया फेंक तालाब के दिया गया। बीचों बीच। इस तरीके से मछली पकड़ने में बस थोड़ा सा टाइम लगता है। थोड़ी देर के लिए बड़ी मच्छी पकड़ेगा लग रहा है ऐसा भाई। लेकिन लगभग 15 मिनट बाद देखा फिशिंग रॉड को मछली खींचने लगा। मैं भी उतने में ही रस्सी जोड़ के मछली को पास ले आया था, लेकिन हाँ फिर से हमें भाई। मिला था वही मछली जो हर बार मिलता है। यही है वो ग्रास कप मछली, जो ओहो, बहुत आसानी से ये मिल जाती है।